हैप्पी न्यू ईयर शोभा जी। शोभा जी, आपको कोई हैप्पी न्यू ईयर विश करना चाहता है, कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए शोभा जी। शोभा जी प्लीज़ रिसीव द कॉल। शोभा जी आप कहाँ पर ही, आपको फ़ोन का घंटी बहुत देर से बज रहा है, कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए शोभा जी। शोभा जी हैप्पी न्यू ईयर, नया साल मुबारक हो शोभा जी।